वेलकम टू माय चैनल पंकज इलेक्ट्रॉनिक में आप लोगों का स्वागत है। आज CRT टीवी है, पिक्चर ओके है, साउंड नहीं आ रहा है इस टीवी में, नो साउंड का प्रॉब्लम है। ये यूनिवर्सल कंपनी का है, चाइना किट लगा हुआ है इसमें। तो चलिए हम लोग चेक करते हैं, क्या सारा सेटअप कर लिए हैं। ये देखिए पिक्चर आ रही है और साउंड नहीं है। ये देखिए वीडियो सॉकेट यहाँ से कनेक्शन नहीं दिए हैं, ये तार देखिए छोटा पड़ रहा था, ये हमारे किट तक नहीं पहुँच रहा था, तो हम लोग यहाँ हमने जुगाड़ से ये वीडियो कनेक्शन दिए हुए हैं। ये रहा वीडियो और ये चल रहा है वीडियो, साउंड नहीं है इसमें। तो आइए हम लोग देखते हैं क्या फॉल्ट है इसमें। मीटर को 200 रेंज पे सेट कर लेंगे, DC 200 रेंज, और चेक करेंगे इसमें 16 वोल्ट। ये है 16 वोल्ट, ये देखिए आ रहा है 17 वोल्ट आ रहा है। अब देखेंगे ये साउंड IC पे आ रहा है नहीं। ये देखिए साउंड IC पे आ रहा है। अब देखना है साउंड IC पे जितनी वोल्टेज इनपुट में आएगी उतना उसका आधा स्पीकर आउट जो हो रहा है उस पिन पे हमें मिलना चाहिए। चलिए हम लोग चेक करते हैं आउट हो रहा है या नहीं। देखिए दोस्तों आ रही है 16 वोल्ट उधर था और इधर 8 वोल्ट आ रहा है। ये देखिए IC का ये वाला पिन आउट है, स्पीकर आउट, और ये है 8 वोल्ट आ रहा है। चलिए तो पहले फाइनल करते हैं, जानते हैं कि फॉल्ट इस सेक्शन का है या IC साउंड IC जो है उस सेक्शन का है। तो लोग यहाँ से कुछ नहीं करना, यहाँ हाथ लगा के देखना है पिन नंबर 1 पे। यहाँ देखिए स्पीकर का साउंड आ रहा है, घूम घूम ऑडियो बन रही है यहाँ, यानी कि हमारी एम्पलीफायर IC ठीक है, ये सेक्शन ठीक है। हमारा फॉल्ट इधर का हो सकता है, IC बड़ी वाली IC का सेक्शन, या फिर यहाँ से जो यहाँ तक कनेक्शन जा रहा है उसमें कहीं दिक्कत हो सकता है, या तो इस IC से जो हमारे कनेक्टर तक आ रहा है वहाँ फॉल्ट हो सकता है। चलिए तो हम लोग देखते हैं। तो हमें करना है क्या, हमें IC की जो पिन से ऑडियो बन रही है उसको ट्रैक करते जाना है। इस साउंड घूं घूं की साउंड, ऑडियो की साउंड किस पिन पर, देखिए यहाँ से यहाँ गया, और ये गया यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, और इधर से गया है यहाँ आ रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ नहीं आ रहा है, W133 यहाँ आ रही है साउंड, यहाँ नहीं आ रही है। देखिए इधर कहीं साउंड नहीं है, यहाँ साउंड है और यहाँ साउंड नहीं है। चलिए हम लोग देखते हैं ये रेजिस्टेंस ख़राब है क्या है। तो लाइन से हम लोग हटा लेंगे इसको, और मीटर को 200 के पर सेट कर लेंगे और देखते हैं ये कौन सा रेजिस्टेंस है। ये देखिए दोस्तों ये रेजिस्टेंस ओपन है, जूम करके दिखाओ। ये रेजिस्टेंस ओपन है, यहाँ ऑडियो बन रही थी, यहाँ नहीं बन रहा है। चलिए देखते हैं ये रेजिस्टेंस नया लगा के हमारी साउंड आती है या नहीं। चलिए तो हम लोग जो है रेजिस्टेंस सॉल्व कर दिए हैं, लगा दिए हैं नया रेजिस्टेंस। ये देखिए रेजिस्टेंस लगा दिए हैं। ये रेजिस्टेंस, ये देखिए टू के रेजिस्टेंस है ये, और ये ठीक है। अब ऑडियो चेक करके देखते हैं कि ऑडियो बनती है या नहीं। बोर्ड अपन करिए। चलिए बिजली देते हैं टीवी को।
देखो हमारी पिक्चर आ गई है। तो चलिए हम लोग अब चेक करते हैं साउंड। देखिए यहाँ ऑडियो बन रही है और यहाँ तक ऑडियो बन रही थी और इधर नहीं आ रहा। देखिए दोस्तों ऑडियो आने लगा है, यहाँ पे आने लगा है। अब इसको यहाँ चेक करते हैं ऑडियो। देखिए यहाँ पहले नहीं बन रहा था, कनेक्टर पे, वीडियो कनेक्टर पे। हमारा कनेक्टर लूज है, बंद हो गया था। ये देखिए यहाँ बन रहा है, यहाँ ऑडियो हमारी बनने लगा है। यहाँ नहीं बन रहा था पहले, ये रेजिस्टेंस ओपन था, मेरा 2 के रेजिस्टेंस खराब था। चलिए अब ऑडियो देख के देखते हैं हम लोग। देखिए ऑडियो आ चुकी है। चलिए हम लोग वायरिंग कर लेंगे अब।